मनुष्य का सबसे बड़ा दुर्भाग्य यह है कि वो उकसाए जाने पर तुरंत प्रतिक्रिया देता है। किसी ने तुम्हें एक शब्द कहा और तुम आग बबूला बन गए। किसी ने तुम्हारा अपमान किया और तुम उस पर टूट पड़े। तुम्हारा गुस्सा, तुम्हारी आवाज, तुम्हारा ईगो उसी क्षण सामने आ जाता है। लेकिन जिन्हें उकसाकर नियंत्रित किया जा सकता है वे कभी स्वतंत्र नहीं हो पाते। तुम्हारा गुस्सा तुम्हारी कमजोरी है। जब दुनिया तुम्हें चुनौती दे, तुम्हें चोट पहुंचाने की कोशिश करे, तुम्हें भड़काएं, तो तुरंत प्रतिक्रिया मत देना, मौन हो जाओ। मौन का मतलब दबाना नहीं है। मौन का मतलब है अपनी प्रतिक्रिया को देखना। अपने गुस्से को देखो, अपने अहंकार को देखो, और देखना ही परिवर्तन बन जाता है। गाली का जवाब गाली से देना आसान है, लेकिन गाली पर मौन रहना, उसके लिए असली शक्ति चाहिए। और वह शक्ति तब आती है जब अंदर एक जागरूकता जन्म